अगर आपकी भी वॉशिंग मशीन का बार बार चूहा तार काट दे रहा है तो ये वीडियो स्किप मत करिए। यहाँ से चूहा अंदर घुस जाते हैं और वायर कट कर देते हैं और आपकी मशीन डेड कर जाती है। इसका परमानेंट सोल्यूशन है ये लोहे की जाली जो कि इस मशीन में हम लगाएंगे और वाशर की मदद से इसको कसेंगे। अभी मशीन को हम लेटा दिए हैं, चारों तरफ से इसे स्क्रू से टाइट करेंगे इस जाली को। अभी देख सकते हैं चारों तरफ से स्क्रू हमने अच्छी तरह से लगा दिया है जो कि चूहा इसमें न जाए। आपको वीडियो पसंद अगर आया है तो लाइक और सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करें हमारे चैनल को।